नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। अगर आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल जिसका नाम है हिंदी टेक्निकल बॉय, और आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने कमाल का फिंगरप्रिंट लॉक अपने फ़ोन में कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। और हाँ, चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हाँ, बगल में बेल आइकन जरूर आ रहा होगा, उसे भी प्रेस कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको इस ऐप को डाउनलोड करना होगा। इस ऐप का नाम है ऐप लॉक। इस ऐप को आप प्ले स्टोर पर बड़ी आसानी से ढूंढ सकते हैं। तो चलिए, ओपन हो रही है। फिंगरप्रिंट ऐप लॉक है इसका नाम। तो मैंने इस पर भी फिंगरप्रिंट ऐप लॉक लगाया हुआ है। तो देखिए कैसे मैं इसे करता हूँ ओपन। ये देखिए आ गया। तो ये देखिए दोस्तों, ये ओपन हो गई। तो ये काम कैसे करती है, तो सिंपली जैसे आपका कहते हैं पिन में जैसे कि कुछ लगाते हो ना, मतलब जैसे पिन में 1 2 3 लगाते हो, वैसे इसमें भी 1 2 3 होता है। मतलब आप जितनी बार टैप करोगे और लास्ट में होल्ड करके रखोगे, वो वैसा ही लॉक लग जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब चलिए देख लेते हैं काम करता है या नहीं करता है। तो सबसे पहले मैं जाता हूँ यूट्यूब पे। ये देखिए आ गया 1 2 3। ये देखिए मैंने 1 2 3 4 पे 1 2 3 अब 4 पे होल्ड करने पर ये खुल गया। ठीक है दोस्तों, तो ये ऐसे ऐप काम करती है। तो बताऊँ आपको लॉक कैसे लगाना है। सिंपली आप इसमें पहले जाइए, आपको क्या कहते हैं एक पैटर्न या पिन क्रिएट करना पड़ेगा। पैटर्न या पिन क्रिएट करने के बाद आपको इस ऐप को ओपन कर लेना है। इस ऐप को ओपन करने के बाद आपको जिस भी ऐप पे आपको क्या कहते लगाना है ना, उस ऐप पे आप टैप कीजिए एक बार ही, और उस पे लॉक लग जाएगा। देखिए जैसे मैं ये कैलेंडर पे लगाना चाहता हूँ, तो मैंने कैलेंडर पे टैप किया तो ये लॉक लग गया। और फिर ओके एक्सिट। चलिए देखते हैं हम कैलेंडर पे लॉक लगा है या नहीं। तो एग्जैक्ट कैलेंडर पे लॉक लग चुका है। तो सिंपली दोस्तों ऐसे ही आप अपने ऐप्स को लॉक कर सकते हैं। ये देखिए मैंने कलर पिन दे दिया, इसलिए नहीं खुला। 1 2 3 और ये होल्ड 1 2 3। ये देखिए अब ये खुला है दोस्तों। तो ठीक है, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।